तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। एंड आप लोग सोच रहे होंगे फिर से इतना तैयार होकर किधर जा रही है। सो टुडे इज़ माय बर्थडे एंड फ्रेंड्स के साथ है छोटी सी गेट टुगेदर। सो लेट्स गो, तैयार होते हैं फिर जाते हैं रास्ते से केक पिक करते हैं। मैं हो गई हूँ रेडी एंड दिस इज़ माय आउटफिट एंड बाकी फुल लोग आपको वहाँ पे पहुँच के बताएंगे लोकेशन पे। एंड लेट्स गो, क्योंकि मेरी फ्रेंड्स कॉल करेंगी थी। बर्थडे गर्ल को तो गायब और रमज़ानों को वेटिंग लिस्ट पे बिठाया हुआ। सो लेट्स गो। हम पहुँच गए हैं रेस्टोरेंट और सबसे मिलना मिलाना हो गया है और अब पिक्चर्स वीडियोस टाइम है। सो लेट्स गो। Thank you so much this surprise. So guys, this is so beautiful surprise. अभी हम वेट कर रहे हैं अपनी सिस्टर का, जिसकी वजह से सारे बैठे हुए हैं इंतज़ार में। वो आती है तो फिर ऑर्डर करते हैं। A few moments later. बहुत लेट लेती मेरी बहन है जो अपनी बहन की बर्थडे पे लेट पहुंची है। चलो सो ऑर्डर करते हैं अब। सो लेट्स गो एंड ऑर्डर करते हैं क्योंकि इंसान को बड़ी भूख लगी है। आते साथ ही ये बंदी क्लास तोड़ रही है। सूप का ऑर्डर आ गया एंड ये सारे भी आ गई है। पिक्चर्स लेने गई थी को सूप के साथ कैसे आई है। थैंक यू। तो गाइस हमारा ऑर्डर आ गया है एंड दिस इज माय ऑर्डर। तुमने नहीं बस यही किया था ना। कट टाइम है अभी केक कटिंग की एंड दिस इज माय केक। हम अब जा रहे हैं केक कट करने के लिए। ये आप व्यू चेक कर सकते हैं। Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Manahir. Happy birthday to you. ये है दुआ मनाहिर और ये है इसकी बर्थडे। तो गाइस हमारा खाना पीना कितने बदतमीज़ है। मेरी सारी ब्लॉगिंग खराब कर देखो ये इनके हाल है। ब्लॉग भी पूरा नहीं बनाने देते सही से। अभी है गिफ्ट अनबॉक्सिंग की टाइम। दिस इज माय ऑल गिफ्ट्स एंड दिस इन सब का टाइम हो गया है अनबॉक्सिंग का। यार है दिन साहब। वाओ सो ब्यूटीफुल। थैंक यू सो मच। वेरी ब्यूटीफुल। थैंक यू फॉर बिस्मा। थैंक यू सो मच फॉर एवरीवन टू गिविंग दिस ब्यूटीफुल गिफ्ट। बर्थडे गपशप करते हैं फिर घर जाते हैं। ये मुझे दिए किसने? मेरे प्यारे से भांजे और उसकी मामा पापा ने। ये ले लो। थैंक यू गोलू। थैंक यू। नहीं छोड़ दे, मैं उठ के दूंगी। गिफ्ट मुझे मिला है इतना प्यारा ब्यूटीफुल सा मुझे बड़ी सिस्टर एंड जीजू की तरफ से। थैंक यू सो मच। मुझे मेरी बड़ी बहन ले खाने पे वेट एंड ऑर्डर हो गया डन। तो लेट्स इतने टाइम में मेरा इतना प्यारा भांजा बाहर निकलते साथ सो गया। माय ऑर्डर तो सो गया।
The next day. मैं क्लास वो लेके फ्री हो गए एंड यू नो आज मेरी फ्रेंड्स आने वाली है तो सो लेट्स सी कि कब तक आती है। हम उनका वेट कर रहे हैं यहाँ। तुम्हारी फ्रेंड ओह माय गॉड हैप्पी बर्थडे बनाई वंस अगेन एंड थैंक यू सो मच। वेट ब्यूटीफुल केक। ओह वाओ तो एक लोकेशन एसटीसी जाते हैं उधर केक कटिंग करते हैं। हैप्पी फ्रेंड्स मेरे कॉलेज फ्रेंड के साथ वेट करा के करने क्या गए थे। ये बेड देखो आइसक्रीम लग रहा है। पे ही करते हैं इस ब्लॉग को एंड उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आए। लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा एंड टाटा बाय बाय।